वेलकम टू डेली लाइफ सिंपल चैलेंजेस और मैं हूं ऋषिकेश और आज का मेरा टॉपिक है कोल्ड एंड कफ। सो फ्रेंड्स, ये टॉपिक मैंने इसलिए चुना क्योंकि आप और मुझे सर्दी के दिनों में हमेशा कोल्ड एंड कफ से गुजरना पड़ता है और तकरीबन सबको इस बीमारी से गुजरना पड़ता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं दोस्तों जिनको बहुत ज्यादा सर्दी के दिनों में भी उनको कुछ भी नहीं होता, उनको ना कफ होता है ना कोल्ड होता है, ना उनको कोई डॉक्टर की जरूरत पड़ती है। तो दोस्तों, इस टॉपिक के ऊपर मैंने कुछ सालों पहले कुछ रिसर्च किया और उसके बाद में मुझे काफी अच्छे रिजल्ट्स आए और पता चला कि कुछ बेसिक प्रिवेंशंस लेने के बाद आपको सर्दी नहीं होती, आपको कोल्ड कफ कुछ भी नहीं होता। तो आपको क्या करना है दोस्तों, तो ये मैं आपको आज बताने जा रहा हूं। ये बताने से पहले दोस्तों प्लीज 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 मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। सो दोस्तों, मैं आपको कुछ प्रिकॉशंस बताने जा रहा हूं। वो प्रिकॉशंस लेने के बाद आपको डेफिनेटली सर्दी कोल्ड कफ कुछ नहीं होगा। और प्लीज मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप एक नोटपैड के ऊपर धीरे धीरे करके एक एक प्रिवेंशन को या प्रिकॉशंस को लिख के लें तो डेफिनेटली आप इसके बेनिफिट्स एंजॉय कर सकते हैं। और ये करने के बाद दोस्तों, अगर आप आपके घर में, बेडरूम में या फिर ऑफिस के डेस्क के ऊपर इसको स्टिक कर सकते हैं तो बहुत अच्छा होगा, या फिर आप आपके मोबाइल के अंदर भी इसको नोटपैड में लिख के रख सकते हैं और इसको दोस्तों जरूर फॉलो करें। ये फॉलो करने के बाद आप इस बीमारी से परमानेंटली छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, बिफोर गोइंग अहेड मैं आपको और एक चीज बताना चाहूंगा, ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। अगर आपकी सर्दी हद से ज्यादा हो गई या बहुत लंबे समय तक चली तो आपको बहुत सारी गंभीर बीमारियां हो सकती हैं। तो दोस्तों, ये क्या है ये बीमारियां, मैं आपको संक्षिप्त स्वरूप में बताना चाहूंगा। तो सबसे पहले आपको हो सकता है साइनसाइटिस दोस्तों, फिर आपको हो सकता है माइग्रेन दोस्तों। ये दोनों ही बीमारियां ऐसी है दोस्तों, वो होने के बाद इंसान अक्सर बहुत ज्यादा चिड़चिड़ करने लगता है। उसकी जो ये यहाँ पे दोस्तों अंदर ट्यूब्स होती हैं जो म्यूकस से फुल हो जाती है। उसके बाद में दोस्तों सर पे भारीपन रहता है और म्यूकस की वजह से हमारे ये सारे रीजन में दोस्तों ऑक्सीजन है जो है उसकी सप्लाई कम हो जाती है और इसके वजह से हमारे बाल भी झड़ना शुरू हो जाते हैं दोस्तों। और जब भी आप सोओगे दोस्तों, सो के उठने के बाद आपको फ्रेश फीलिंग नहीं आएगी, आपको हमेशा ऐसे रहेगा कि जैसे आपकी नींद कंप्लीट हुई ही नहीं है दोस्तों। तो ऐसे सारे परिणाम अगर दीर्घकाल सर्दी से आपके ऊपर हो सकते हैं दोस्तों। तो आपको इसको बहुत ही अच्छी तरीके से ट्रीट करना है दोस्तों। तो मैं आपको धीरे धीरे एक एक प्रिकॉशंस बताने वाला हूं। तो प्रिकॉशन नंबर 1 है दोस्तों, जो बहुत ही बेसिक है। आपको ठंडी के दिनों में मैक्सिमम टाइम आपको सॉफ्ट ड्रिंक्स को अवॉइड करना है दोस्तों। आपको कोई भी सॉफ्ट ड्रिंक नहीं पीना है। अगर आप कोई भी पार्टी में जाए या कोई भी ऐसी जगह पे जाए जहां पे आपको जैसे शॉर्ट टर्म मीटिंग हो या आप किसी दोस्त से मिलने जा रहे हो या किसी की बर्थडे पार्टी अटेंड कर रहे हो दोस्तों, तो वहां पे आप सॉफ्ट ड्रिंक की रिप्लेसमेंट कोई हॉट ड्रिंक से करें दोस्तों। आप चाय या कॉफी पी सकते हैं लेकिन आप सॉफ्ट ड्रिंक बिल्कुल नहीं पिएंगे दोस्तों, जिससे आपकी सर्दी जो है बिल्कुल कंट्रोल में आ जाएगी। प्रिवेंशन नंबर 2 है दोस्तों, आपको एसी अवॉइड करना है। अब ये बड़ी मुश्किल चीज हो गई है दोस्तों। अक्सर ऑफिसेज में एसी होता है और ये एसी जो होता है उसका सेंट्रलाइज कंट्रोल होता है दोस्तों। सेंट्रलाइज कंट्रोल होने की वजह से हम उसको एडजस्ट नहीं कर पाते और कुछ कुछ लोगों की सीटिंग पोजीशन ऐसी होती है दोस्तों जहां पे एसी का जो फ्लो है डायरेक्टली आपके सर के रीजन के ऊपर आता है या मुंह के रीजन पे आता है दोस्तों, जिसकी वजह से जो कोल्ड जो है वो डायरेक्टली आपके नेसल के अंदर से या ईयर्स के अंदर से ये जो ठंडी हवा है वो आपके सर के अंदर जाके बैठ जाती है और ये बैठने के बाद आपको तुरंत सर्दी होना शुरू हो जाता है दोस्तों। तो ऐसी कंडीशन में आप क्या करेंगे दोस्तों, आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं आपके ऑफिस में और आपकी सिटिंग प्लेस जो है वो थोड़ी बहुत आप शिफ्ट कर सकते हैं। अगर आप घर पे एसी चलाते हो तो आप डेफिनेटली उसको कम कर सकते हो या बंद कर सकते हो दोस्तों। मैं रिकमेंड करूंगा कि ठंडी के दिनों में आप एसी बिल्कुल ना चलाएं दोस्तों। उसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है दोस्तों डस्ट। तो डस्ट ऐसी चीज है दोस्तों जो अक्सर हम लोग अवॉइड कर देते हैं। हम लोग रोड पे बाहर निकलते हैं घूमने के लिए या फिर बाइक के ऊपर जब हम लोग होते हैं या फिर हमारे ऑफिस जाने का रास्ता कुछ ऐसी जगह से होता है दोस्तों जो बहुत सारी धूल मिट्टी से गुजरता है, लेकिन हम लोग उसके ऊपर ध्यान नहीं देते
और ये डस्ट जो है दोस्तों वो हमारे नाक से अंदर चली जाती है और अंदर चले जाने के बाद बहुत सारी एलर्जी क्रिएट कर देती है और सर्दी को प्रोड्यूस करना शुरू कर देती है। तो दोस्तों ऐसी कंडीशन में आप हमेशा हैंकरचीफ का इस्तेमाल करें, मुंह को ढके, मैक्सिमम टाइम मुंह को ढके। अगर आप बाजार से कोई अच्छा मास्क खरीद सकते हैं जो कि तकरीबन 15-20 रुपए में मेडिकल शॉप में आ जाता है, उससे बेहतर मास्क आपको लेना है तो आपको कोई भी ऑनलाइन शॉपिंग में 100-200 रुपए तक जरूर मिल जाएगा। तो वो आप कंटिन्यूसली यूज करें, जिससे से कम धूल आप कंज्यूम करेंगे और कम धूल कंज्यूम करने की वजह से एलर्जीज को मौका नहीं मिलेगा अंदर क्रिएट होने का और आप बिल्कुल ही सुरक्षित रहेंगे। तो आपको डस्ट से भी बच के रहना है दोस्तों। उसके बाद में आपको क्या करना है दोस्तों, मैंने अभी आपके सामने 3 बेसिक चीजें बताई जो आपको करनी है दोस्तों। तो पहली चीज, मैं फिर से एक बार ये सारी चीजों को रिपीट करूंगा। सबसे नंबर 1 चीज है दोस्तों अवॉइड सॉफ्ट ड्रिंक। उसके बाद में सेकंड चीज है दोस्तों अवॉइड एसी। उसके बाद में है दोस्तों अवॉइड डस्ट, और डस्ट को अवॉइड करने के लिए मैक्सिमम आपको हैंकरचीफ या मास्क का इस्तेमाल करना है दोस्तों। उसके बाद में मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा टिप्स दे रहा हूं दोस्तों, जो आपको आपकी डेली लाइफ में आपको उसको अपनाना है, एक्सेप्ट करना है। तो क्या है दोस्तों, मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों ये ऐसी चीजें हैं जो आप बहुत ही इजीली अपने लाइफ में अपना सकते हैं। तो इसमें सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताने जा रहा हूं, वो है ये लहसुन। ठीक है, इसको हम लोग हिंदी में लहसुन कहते हैं, इंग्लिश में इसको गार्लिक कहते हैं। तो ये जो गार्लिक है दोस्तों, इसकी मेडिकल प्रॉपर्टीज बहुत हाई हैं। एंशिएंट जो हमारे पूर्वज थे, जो आयुर्वेदा में जो बड़े बड़े डॉक्टर रहे हैं, जो बड़े बड़े लोग रहे हैं, इसने इस गार्लिक को बहुत ही ज्यादा महत्व दिया हुआ है। लेकिन दोस्तों इसको खाने का कुछ अलग तरीका है। तो दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा, आपको ये जो गार्लिक है वो आपको कब खाना है। तकरीबन यही साइज का गार्लिक आपको ठंडी के दिनों में रोज एक खाना है। और आपको ये कब खाना है, ये आपको खाना है सुबह भूखे पेट खाना है दोस्तों। तो जैसे ही आप सुबह उठोगे उसके बाद में आप 1 गिलास पानी पियोगे और इसके बाद में तकरीबन ये साइज का एक गार्लिक आप चबा चबा के खाओगे। मैं जानता हूं दोस्तों ये खाने के बाद आपके मुंह को एक अजीब सी स्मेल आती है, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप ये पहले खाएं, उसके बाद 45 मिनट्स तक आप कुछ ना खाएं और उसके बाद में आप ब्रश कर सकते हैं। तो दोस्तों ये खाने के बाद आप देखेंगे आपकी इम्यून सिस्टम बहुत ही स्ट्रांग हो गई है, आपकी एनर्जी बढ़ गई है और आपको सर्दी खांसी जैसी छोटी मोटी बीमारियां हो नहीं रही है। तो आपको इस लहसुन को, इस गार्लिक को ठंडी के दिनों में अपना लेना है। उसके बाद में बहुत ही एक छोटी चीज है दोस्तों, जो हमारे घर में अक्सर अवेलेबल होती है लेकिन हम उसके ऊपर ध्यान नहीं देते। तो ये चीज क्या है दोस्तों, मैं आपको बताने जा रहा हूं। ये है दोस्तों ग्लव्स। ये ग्लव्स है दोस्तों, मैं आपको थोड़ा नजदीक से दिखाऊंगा इसको ताकि आप इसको समझ सके, देख सके। तो दोस्तों ये जो ग्लव है ये तकरीबन ब्राउनिश है और ये ग्लव मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाती है। और मैं रिकमेंड करूंगा कि इसी तरह की ब्राउनिश ग्लव आप लें, क्योंकि ये थोड़ी इसमें हीट थोड़ी कम होती है और इसको आप 12 महीने तक ले सकते हैं। इसको लेना कैसा है दोस्तों, इसको बॉडी के अंदर कैसे आपको अपनाना है। तो दोस्तों ये थोड़ी इसमें हिट होती है और इसको आप रोज नहीं ले सकते, आपको इसको वीकली वंस लेना है दोस्तों। और इसको लेना है आपको रात में। तो वीकली वंस रात में खाना खाने के बाद आपको इसको पानी में डालना है, उबालना है तब तक जब तक आपका पानी जो है वो लाइटिश येलो कलर का ना हो जाए। लाइटिश येलो कलर का होने के बाद आपको इस ग्लव्स को निकाल देना है और उस पानी को आपको पी लेना है। और ऐसा आपको कम से कम 21 डेज तक करना है। अगर आप पूरी ठंडी के दिनों में करोगे तो और बेहतर होगा। तो दोस्तों ये करने से होगा क्या, ग्लव जो है दोस्तों इसकी कुछ मेडिकल प्रॉपर्टीज ऐसी है, जो इसका जो पानी है दोस्तों वो डायरेक्टली आपकी इंटेस्टाइन में जाके उसमें जो बैक्टीरियाज है दोस्तों उसको किल करते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे कहते हैं कि अगर आपको टाइफाइड जैसी गंभीर बीमारी हो गई है उसमें भी ये ग्लव आपको हेल्प करती है।
तो क्लव लेने से आपकी इम्यून बूस्ट होती है, सारे बैक्टीरिया पेट के अंदर मर जाते हैं दोस्तों। तो वीकली वंस आप इसको जरूर अपनाएं। उसके बाद दोस्तों और एक छोटा सोल्यूशन मैं आपको जरूर बताऊंगा। अक्सर हम ट्रेन या बस में या कोई भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट में हम आते जाते हैं, तो उस वजह से शायद हमारे कुछ दोस्तों को या फैमिली में या कुछ रिश्तेदारों में या ऑफिस कलीग्स को अक्सर सर्दी की बीमारियां होती है और हम उनसे जाके बहुत पास से नजदीक से कांटेक्ट में आ जाते हैं। ये होने से क्या होता जाता है दोस्तों, कांटेक्ट में आने की वजह से उनका जो बैक्टीरिया है दोस्तों वो हमारे अंदर चला जाता है और हमें उनकी वजह से सर्दी हो जाती है। तो इसमें इस केस में हम दो चीजें कर सकते हैं दोस्तों। एक तो आप कोशिश करें जब आप किसी से बात करते हो तो आप कम से कम एक हाथ का डिस्टेंस रखें। जिनको सर्दी हुई हो तो उनके पास बहुत ज्यादा मत जाए, कम से कम एक हाथ का आप डिस्टेंस जरूर रखें। उसके बाद में अक्सर हम लोग ऐसे लोगों से हैंडशेक करते हैं, गले मिलते हैं। तो गले मिलने से तो हम कुछ कर नहीं सकते, लेकिन हैंडशेक हम जब करते हैं उसके बाद में आप सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। तो दोस्तों बाजार में ऐसा सैनिटाइजर तकरीबन 20-25 रुपए में आ जाता है और उसकी 2 ड्रॉप्स अगर आप हाथ में डालेंगे, दिन में 2 से 3 बार अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो आपकी जो ये तकलीफ है ये कम हो जाएगी। शायद कोई बैक्टीरिया जो हाथों से पास होने वाला हो इससे आप बच जाएंगे। तो दोस्तों आज की ये सारी जो मेरी टिप्स थी ये प्रिवेंटिव टिप्स है। आप ये सारे प्रिवेंशंस एंड प्रिकॉशंस को फॉलो करें। हो सके तो प्लीज प्लीज इसको नोट करके ले, आपके शेड्यूल में डालें और मैं आपको गारंटी देता हूं ये करने के बाद डेफिनेटली आपको इतना फर्क पड़ेगा। आप मेरे को जरूर कमेंट करें, मुझे बताएं कि ये करने के बाद आपकी कोल्ड एंड कफ में क्या क्या इंप्रूवमेंट आई है, या अगर ये करने के बाद अगर आपको कुछ प्रॉब्लम्स होती है तो भी मुझे बताएं, मैं आपको डेफिनेटली उसके बारे में कुछ और सॉल्यूशन जरूर लाऊंगा। सो फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग माय चैनल। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। आई एम रियली हैप्पी आपने मेरा ये वीडियो देखा। अगर आपको कोई भी डाउट हो या आपको और किसी टॉपिक के ऊपर कुछ टिप्स चाहिए या रिसर्च करना है, कुछ बताना है, कुछ पूछना है, तो प्लीज मुझे कमेंट करें। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स, थैंक यू सो मच।